आप साहब कल तुम क्या ही गिनती सुनाओ जिथे कहो तो रोटी खवा जाऊंगा आज भी थोड़े को वही ऑप्शन ते शुरू हो जाओ तुम एक टू हाँ जी 3 हाँ फ्यूर हाँ 5 हाँ जी 6 हाँ जी 7 हाँ 8 कोई चलो कम और क्या फ्यूर और क्या फ्यूर अखीर का है ना तुम फ्यूर है और प्याई ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਲ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲਾਂਗੇ